जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आशा करते हैं बहुत अच्छे भगवान सबको खुश रखे। तो देख सकते हैं हमारे पास एक 4440 डेक आई हुई है रिपेयरिंग होने के लिए। तो हम इस डेक को रिपेयरिंग करेंगे और आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आपको किस तरीके से रिपेयरिंग करना है और इसमें क्या फॉल्ट है, आपको किस तरीके से ठीक करना है। तो देख सकते हैं इसमें लाइट आइट सब कुछ आ रही है। तो देख सकते हैं इसमें लाइट आई सब कुछ हो रहा है, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही। आवाज़ भी आती है लेकिन इसमें वही दबी दबी सी आवाज़ आती है। चलो हम आपको पहले चेक करके आपको दिखा देते हैं। तो आपको इस तरीके से आपको लगाना है, स्पीकर की तार लगाना है। इस तरीके से हम इसमें तार लगा के आपको दिखाते हैं। और जो हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री। हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आपको किस तरीके से सॉल्व करना है। आप घर पर भी ठीक कर सकते हो, हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो हम इसमें लगाते हैं काट लीटर लगाने के बाद इस आते इसमें तो आवाज़ आई, लेकिन इसमें भी दबी दबी सी आवाज़ आ रही है। तो इसमें भी आवाज़ आती है लेकिन दबी दबी सी आती है, जैसे लाइट मद्दी सी पड़ रही, लेकिन लाइट मद्दी नहीं है। तो इस तरीके पहली आरसी में इस तरह की समस्या है। चलो हम दूसरी आरसी में दिखाते हैं। इसमें 2 आरसी होती हैं। 4440 डेक में 2 आरसी होती हैं। LE 4440 2 आरसी होती हैं। तो जैसा तो पहली वाली आपने कनेक्टर पर देख लिया था कि इसमें दबी दबी सी आवाज़ आ रही है। आप एयरफोन लगाओगे तभी आपको समझ में आएगा कि दबी दबी सी आवाज़ है, किस तरीके से आवाज़ है। तो आप एयरफोन जरूर लगा लें। तो देख सकते इस वाली आरसी में तो कुछ भी नहीं हो रहा, देख सकते हो कुछ भी नहीं हो रहा। लेकिन कभी कभार इसमें आवाज़ थोड़ी सी भी आ जाती है, खिंच खिंच की आवाज़, जैसे DC आती हो, इस तरीके से इसमें आवाज़ आती। कभी कभार आ जाती, कभी कभार नहीं आती है। तो देख सकते इस वाले में तो आवाज़ बहुत कम ही आ रही है, आ नहीं रही है। आप ये समझ लो कि आ नहीं रही है। तो चलो हम इसके सभी पेंचों को खोल लेते। खोलने के बाद हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आपको किस तरीके से आपको सॉल्व करना है। हम आपको पूरा सोल्यूशन बता देंगे, जैसा भी होगा आपके सामने होगा। तो इस तरीके से हमने खोल लिया। खोलने के बाद इस तरीके का इसमें मदरबोर्ड है और एक ट्रांसफार्मर, एक पैनल है, ब्लूटूथ पैनल है। तो हमको खोलना है, इसका मदरबोर्ड को खोलना है। जो इसमें ये आरसी लगी है, कंडेंसर लगा है, इस वाली मदरबोर्ड को आपको खोलना है। तो इस तरीके से हम इसको खोल के आपको दिखाते हैं। तो इस तरीके से हम खोल लेते हैं। तो इस तरीके से आराम से खोल जाएगा। तो इस तरीके से हमने इसको खोल लिया। खोलने के बाद अब आपको कौन सी आरसी इसमें डालनी है। इसमें 2 आरसी होती हैं, सेम नंबर की होती, 4440 सेम नंबर की होती हैं। तो अब आपको कौन सी आरसी डालनी है, कौन सा कंपोनेंट आपको डालना है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको एक ही चीज़ इसमें बदलनी। पहले नंबर आपको फिजिकली देखना है मदरबोर्ड में कि जैसे डोरी होनी तो नहीं टूट रही हैं। तो आपको ये देख लेना, जैसे डोरी होनी तो सब लगी हैं, सब लगी हैं। तो ये आपको देख लें। इसके बाद आपको जोन आरसी में जैसे जोन कनेक्टर पर आवाज़ नहीं आती तो आपको उसी डोरी को आपको देखना है। वही कलर की आपको डोरी देखना है कि कौन आरसी पर जा रही है वो डोरी। 2 डोरी रहेगी स्पीकर की, 2 डोरी रहेंगी। तो आपको ये देख लेना कि कौन स्पीकर कौन आरसी की तरफ जा रही हैं। तो हम देखें तो देख सकते हैं ये वाली डोरी, इसी डोरी में आवाज़ नहीं आ रही। जैसे ये वाली डोरी हैं, देख सकते हैं ये वाली डोरी जा रही सीधे इस वाले कनेक्टर पे, जो ये वाला कनेक्टर जो में आवाज़ नहीं आ रही है। तो देख सकते ये वाली आरसी बहुत ज़्यादा हीट भी हो रही है, यानी गर्म भी हो रही है। तो हम इस आरसी को जल्दी से खोले, जो इसमें पेंच लगे तो हम पेंचों को खोल के और इस आरसी को देखेंगे कि इसमें क्या समस्या आई है। तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा हीट भी हो रही है। तो चलो हम इसको खोल लेते हैं, जब तभी हमको इसका पता चलेगा। तो आपको पहले नंबर आपको आरसी को चेंज करके देखना। पहले नंबर आपको फिजिकली देख लेना कि जैसे डोरी वोरी तो नहीं टूट रही हैं, डोरी वोरी सब कुछ सही है। तो उसके बाद आपको आरसी को चेंज कर दें। जौन सी आरसी गर्म होती है तो आपको वो वाली आरसी को चेंज कर देना है। वो गर्म ना हो तो आपको कनेक्टर देख लेना, जोन कनेक्टर पर आवाज़ नहीं आ रही है तो उसी डोरी को आपको देखना कि कौन सी डोरी आरसी तब जा रही है। तो देख सकते इसमें एक ही आरसी गर्म हो रही है। तो पहले नंबर हम जौन आरसी गर्म होती है तो हम उस आरसी को निकालेंगे। उसके बाद और वही आरसी को डाल देंगे। जौन गर्म हो रही तो उस आरसी को हम डाल देंगे, और जौन ठंडी है तो ठंडी वाली को अभी नहीं डालेंगे। तो इस तरीके से हम देखेंगे तो देख सकते हैं इसमें तो पेस्ट रखेगी, आपको देख लेना। जौन में पेस्ट जल्दी पिघलेगा तो वही आरसी ख़राब है। जिसकी ये डेक थी तो वो आ गया था, तो इसलिए वीडियो कट हो गई है। तो हमने जौन आरसी गर्म हो रही थी तो उस आरसी को हमने डाला है। तो चलो हम इसको ऑन करके आपको चेक करके दिखाते हैं, क्योंकि कस्टमर आ गया था तो उसके सामने बोलना बहुत
कठिन हो जाता है। तो हमने सोचा कि यह वीडियो कट कर दिया जाए। तो कस्टमर भाग गया तो अब हम इसको जल्दी से आपको चेक करके दिखाते हैं किस तरीके से इसमें आवाज़ आ रही है और किस तरीके से आवाज़ नहीं आ रही है। तो इस तरीके से हम स्पीकर के तार लगाएंगे और आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे किस तरीके से इसमें आवाज़ आ रही है, किस तरीके से आवाज़ नहीं आ रही है। तो इस तरीके से हम इसके तार लगाएंगे, स्पीकर के तार दोनों लगाएंगे। तो इस तरीके से हमने तार लगा दिए हैं। तो आप गाना सुन सकते हैं तो कितने अच्छी तरीके से इसमें आवाज़ आ रही है। तो देख सकते कितने अच्छी तरीके से आवाज़ आई है। आपने पहले देखा था कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही थी, तो आप देख लो कि आवाज़ कितनी अच्छी तरीके से आ रही है। तो देख सकते हैं 81 में तो आवाज़ आ रही है, उसके बाद जौन में आवाज़ नहीं आ रही थी वो उसमें आवाज़ आ गई है। और जौन में आवाज़ आ रही थी तो उसमें भी हम आपको चेक करके दिखाएंगे। उसमें तो आवाज़ आ ही रही थी लेकिन आवाज़ फटी फटी सी आ रही थी। इसलिए आ रही थी कि जो आसी ख़राब थी वो वाली आसी शॉर्ट थी, यानी गर्म हो रही थी तो वो कुछ वोल्टेज तो ड्रॉप होती ही होती है। देख सकते इसमें भी कितनी अच्छी तरीके से आवाज़ आ रही है। आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को कर लेना लाइक और चैनल को जो सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो देख सकते हम आपको दूसरा स्पीकर का तार लगा के दिखाते हैं। इस तरीके से हम लगाते हैं, दोनों आसी में एक एक स्पीकर लगाते हैं। देख सकते कितने अच्छी तरीके से बजेगा, देख सकते कितने अच्छी तरीके से बज रहा है। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। कुछ भी समस्या हो तो आप कमेंट कर लें तो हम आपको स्टेप बाय स्टेप बता देंगे। तो देख सकते हमने एक ही आशीष इसमें डाली है, एक आशीष की सही थी तो हमने उस आशीष को नहीं डाला। लाइक करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद जय भारत।